चोट मारो। ये देखो, इसमें सबसे बड़ी कमी चैम्बर में ये लगा रखी पट्टी। ये नया एक्सपेलर, नए एक्सपेलर में क्या काम इनका। ये देखो, ना रुक जाओ, ऐसे ही रखो बस। इन्हें अलग कर लो, अलग। हाँ बस, अब इसे खोलो, इसे खोलो। दिखाओ गोल वाली कौन सी है? चलेगी, दिखाइए। ये गोल वाली है, देखो ये गोल वाली पत्ती नीचे चलेगी। हाँ, ये गोल पत्ती है, ये नहीं चलेगी। इसमें गाद चल जाएगी। हाँ, गाद चली जाएगी। इसको इस तरह चाहिए, कोर में चाहिए इस तरह। इधर से घिस गई, इधर से तो घिस के रिटायर हो गई। ये खत्म हो गई। हाँ, और इधर से गोल है, गोल इधर से गोल है। ये इधर से ये गोल है। ये गोल पत्ती में कचरा निकलेगा। इस तरह पत्ती रहना चाहिए, इस तरह। हाँ हाँ, जैसी ये है, स्क्वायर बनना चाहिए इसको, कोर। हाँ, स्क्वायर में, कोर में रहना चाहिए। पत्ती गोल रहेगी तो गद्दी अंदर चल जाएगी। हाँ, इसको रिटायर कर देते हैं। हाँ। देखिए सेंटर, इधर से बिल्कुल टच हो रहा, और ये इधर से पूरा इधर से खुला हुआ है। बीच में होना चाहिए, ये बीच में। ये है 4 इंची कौन घुस, 2.5 इंची बरम, 2.5 का उल्टा, 2.5 का सीधा, 1 इंची का छल्ला, 3 इंची का बरम, आधा इंची का छल्ला, 3.5 का बरम, 5 का बरम, कोल बरम। मशीन 27/4। ये 30 नंबर के सिम है, 30 नंबर सिम सरसों की तरफ, ठीक है। इधर सरसों चलेगी इधर से, काट दो। देखो ये 20 नंबर के बीच में, 20 नंबर का बीच में, तो देखिए उसको नंबर देख जा इसमें, 20 नंबर का बीच में, 20 नंबर का बीच में।
कुछ है
ये पट्टा यहाँ टच होता है, तो इसको बचाने के लिए ये बोल्ट ढीले करो। ऐसे ही उधर के ये ढीले करके इसे ऐसे करके फिर टाइट कर दो। फिर ये पटा यहाँ से टच नहीं होने का है, इसमें बच के चलेगा। अच्छा।